जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े होते थे तो उनका पूरा जिस्म नर में पड़ जाता था। हालांकि हज़रत अली का जिस्म बहुत सख्त था, बहुत मजबूत था। एक मौके पर हज़रत अली के जिस्म में एक जगह पर तीर भुक गया, जिसे निकालने की कोशिश की जा रही थी लेकिन वो नहीं निकल रहा था। काफ़ी उसे खींचने के बाद भी वो नहीं निकल रहा था। हज़रत अली ने फरमाया कि इस तीर को नमाज की हालत में निकाला जाए। हज़रत अली नियत बांध कर खड़े हो गए और इस तीर को निकाल लिया गया। और नमाज के बाद हज़रत अली ने पूछा, क्या वो तीर निकल गया?